हेलो गाइस, आज मैं आप सबको बताऊंगा वॉल्व के बारे में। कैसे वॉल्व हमारा ओपन एंड क्लोज़ होता है, कौन कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती हैं। तो दो साउंड आपने सुना ही होगा कि दो साउंड हमारे हार्ट से प्रोड्यूस होती है, एक होती है लब और एक होती है डब। तो लब साउंड कब प्रोड्यूस होती है और डब साउंड कब प्रोड्यूस होती है, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। लब साउंड तब प्रोड्यूस होती है जब आपके हार्ट के अंदर आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, मतलब कि एवी वॉल्व, आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व जो होता है, जब इनके क्लोज, हाँ याद रखना, क्लोजर से ही क्या होता है, आपके हार्ट की साउंड प्रोड्यूस होती है। वो भी कौन सी होती है? लब साउंड प्रोड्यूस होती है आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व के क्लोजर होने से। डब साउंड जो आपकी प्रोड्यूस होती है वो सेमी लूनर वॉल्व के क्लोजर, माने कि सेमी लूनर वॉल्व के क्लोज होने से आपकी डब की साउंड प्रोड्यूस होती है। ओके, थैंक यू, बाय बाय।